जी मैं इस वक्त ठंडी कसी के मकाम पे मौजूद हूँ और यहाँ एक गड़ा है जो सामने नज़र आप देख सकते हैं, इसको सामने नज़र आता है और ये इस गड़े से हवा महसूस होती है। ये आप देख सकते हैं जी कि ये शाबान रफ़ी साहब ने आगे इसके मास्क रखा तो वो मास्क हिल रहा है और फिल वाक़या बहुत ही ठंडी ठंडी हवा महसूस हो रही है और बड़ी खूबसूरत हवा, जिस तरह पंखे से ज़्यादा तेज़ हवा महसूस हो रही है। तो इसके लिए शाबान रफ़ी साहब आपसे एक सवाल मैं करूँगा कि इसकी साइंटिफिक रीज़न क्या होगा वैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान साहब, ये अब्बासपुर से तकरीबन 10 किलोमीटर के फासले पे ये जगह मौजूद है। तो ये इससे आगे ठंडी कस्सी है। तो अचानक ये रोड की एक साइड पे एक गड़ा है और ये इसके नीचे से हमेशा 24 आवर्स यख बस्ता जो हवा है वो बाहर निकलती है। तो ये गुमान ये होता है कि कहीं कोई या तो नीचे पानी का कोई बड़ा आबशार है जिसके फ्लो की वजह से ये हवा पैदा होती है और ये ऊपर आती है, ठीक है। तो दूसरा ये हो सकता है कि ये जो ग्राउंड लेवल पे अगर आप इस तरफ चले जाएं तो यहाँ पे नीचे का जो एरिया है वहाँ से अगर कोई गड़ा हो तो उसमें से हवा हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ जाती है। तो वो हवा यहाँ पे आती है और पानी के साथ मिल के वो ठंडी होकर वो बाहर निकलती है। लेकिन ये कुदरत का एक अजूबा है और टूरिस्ट के लिए एक अजीब चीज़ है। यहाँ पे अगर जो अब्बासपुर की इंतज़ामिया है और यहाँ की जो यूथ है अगर यहाँ पे ये काम करे तो टूरिस्ट के लिए ये बेहतरीन एक उनके लिए अजीब चीज़ है देखने के लिए। और यहाँ पे हमेशा अगर आप मई जून में भी आएँ तो आपको यख बस्ता हवाओं का जो है वो मज़ा यहाँ पे मिलता है। तो ये देखने के लायक है। मैं सभी दोस्तों से, आपके तवस्सुत से, मीडिया के तवस्सुत से गुजारिश करूँगा कि इस जगह को, इंतज़ामिया को भी गुजारिश करूँगा इस जगह को प्रोजेक्ट करें और अब्बासपुर के लिए ये ज़र मुबादला का ज़रिया हो सकती है। बहुत शुक्रिया जी। ये आतिफ साहब आप क्या कहेंगे? मैं जो शाबान साहब ने कहा जी कि इमरान साहब, मैं बिल्कुल से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ और ये जो इन्होंने फरमाया बिल्कुल सही कहा। या तो यहाँ से कोई पानी जा रहा है उसकी वजह से ये हवा आ रही है, या फिर नीचे से कोई ऐसे कोई सुराख वगैरह कोई इस तरह का कोई खड़ा है वहाँ से हवा इन होती है तो यहाँ से इसका वो सुराख जो इखराज हो रहा है तो वो ठंडी है। तो जी ये इसको सही तरह से जूम करके दिखाएं ताकि ये देखने वो नाजरीन देख सकें कि ये फिल वाक़या हवा है और कैमरे की आंख से, तो ये ताकि नाजरीन की तवज्जो का एक मरकज़ बने और मेरी तमाम जो है ना शायकीन नाजरीन से जो है ना गुजारिश है कि यहाँ से गुजरते हुए हाँ जी एक बोर्ड लगा होना चाहिए ताकि टूरिस्ट को यहाँ पे पता चल सके कि यार ये मुनफरिद मकाम है ये। जी जी बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ अगर किसी भी साथी का इत्तेफाक हो यहाँ आने का तो इस जगह को देखना ना भूलिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।